लेकिन तुम मुझसे ये क्यों करवाना चाहते हो? Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз मिसेस सोंग क्यों? चोंगबी की बात का अफसोस है मुझे मारना चाहते हो ना? तो रुक क्यों गए? यहाँ सिर्फ हम दोनों हैं, लेकिन मुझे मारने के बाद भी यहाँ कुछ नहीं बदलेगा। मेरी जगह कोई और ले लेगा और कल की गेम होकर रहेगी। प्लेयर 456। आज भी लोगों पर भरोसा करते हो?